In this video lecture, we will learn about axial load or axial force diagram. Sometimes we call it axial thrust diagram. So what is that? How to draw the axial force diagram or load diagram, and why it is important? So let's start quickly. So before going to axial force diagram, at first we have to know what is axial loads, or what do we actually means by axial loads or forces. So let's consider a beam element of length L, depth D, width B. Now at first we have to know about the axis. So the axis which is, or the axis with respect to the length of the member, is known as the longitudinal axis. So this axis here with respect to the length is called the longitudinal axis. And other two axes perpendicular to the longitudinal axis are known as the lateral axis or transverse axis, we call it sometimes. Now we have to know what is cross section. What do we mean by cross section? So cross section, it is the section perpendicular to the longitudinal axis. So here, this section, if we name it A, B, C, D, this section is perpendicular to your longitudinal axis. So this section we can call it the cross section. Or if you can cut a section here over here, so you will have a cross section. So cross section kya hai? The section perpendicular to the longitudinal axis are known as cross section. So here A, B, C, D is the cross section. Now abhi hum log longitudinal axis and cross section ke bare mein jane. Now what is the axial loads or axial force? The forces, the cross section or parallel to the longitudinal axis, are known as the axial forces. So write it down. The forces which are acting perpendicular to the cross section or parallel to the longitudinal axis, are known as axial forces, class loads. Loads kab bolenge? Jo forces hai, physical contact hoga. Now axial forces ke bare mein jana. What are the shear forces? The forces which are acting perpendicular to the longitudinal axis or parallel to the cross section. So these forces are known as the shear forces or shear forces. So upward to downward, downward to upward, even is direction se bhi ho sakta hai. So the forces which are perpendicular to the longitudinal axis or parallel to the cross section or transverse to the cross section are known as shear forces. So in shear forces ke wajah se, due to that shear forces, shear force and bending moment is generated in a beam section. Aur us shear force or bending moment ke liye kaise shear force or bending moment diagram draw kiya jata hai, already hum logo ne in detail jane hai. Today hum log is axial forces ke liye, एक्सियल फोर्स डायग्राम कैसे ड्रॉ किया जाता है वो सीखेंगे. तो पहले जाना कि एक्सियल फोर्स और एक्सियल लोड्स क्या है. अभी जानते हैं कि एक्सियल फोर्सेस बेसिकली होता है दो टाइप का. एक्सियल फोर्सेस आर ऑफ बेसिकली टू टाइप्स. एक्सियल फोर्सेस आर ऑफ टू टाइप्स ऑफ All of you know, एक होता है टेंशन, दूसरा कंप्रेशन. सो एक्सियल फोर्सेस को हम लोग दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, आइदर कंप्रेशन और द टेंशन. सो कंप्रेशन एंड टेंशन. से नेम इट ए बी पी force. Now look, in AB
element, the P force is applied perpendicular to the cross section or parallel to the longitudinal axis. That means that P forces are axial forces. Now, if the axial forces produce contraction in a member, then we call these axial forces as compression forces. And if the axial forces produce tension or elongation in a member, then we call this type of axial forces as tensile forces. Or loads. So basically axial forces दो type का होता है, compression और tension. Now अभी हम लोग जानेंगे कि what is the axial load diagram और axial force diagram. So एक axially loaded member, से for example यहाँ पे हम लोगों ने एक beam element लिया है A B C D. This is axially loaded और इसका different point पे different axial load लग रहा है. Such as A point पे 35 किलो न्यूटन tension, B point पे obviously 35 किलो न्यूटन टेंशन, सी पॉइंट पे कंप्रेशन. अगर हम लोग लेफ्ट साइड से देखते जाएंगे तो बेसिकली सीरीज ऑफ एक्सियल लोड्स इज अप्लाइड ऑन दिस मेंबर. नाउ इफ वी वांट टू नो कि हाउ मच एक्सियल फोर्स इज एक्टिंग ऑन स्पैन ए बी और स्पैन सी डी, व्हाट वी हैव टू डू, वी नीड टू कट ए सेक्शन, देन अप्लाई द स्टैटिक इक्वेशन, देन वी कैन फाइंड इट आउट. बट विद द हेल्प ऑफ एक्सियल लोडिंग डायग्राम वी कैन इजिली फाइंड इट आउट. तो एक्सियल लोडिंग डायग्राम होता क्या है कि इट इज द डायग्राम विच शोज द वेरिएशन ऑफ एक्सियल फोर्सेस थ्रू आउट द लेंथ ऑफ द एक्सियली लोडेड मेंबर. मतलब कि ये जो एक्सियली लोडेड मेंबर है ए बी सी डी, इसका अलोंग द लेंथ जो एक्सियल फोर्सेस का वेरिएशन होगा वो जिस डायग्राम से हम लोग उसे बता सकते हैं, उस डायग्राम को बोलते हैं एक्सियल लोड डायग्राम और एक्सियल फोर्स डायग्राम. जैसे कि शियर फोर्स डायग्राम क्या था कि एक ऐसा डायग्राम जिस डायग्राम के जरिए हम लोग वेरिएशन ऑफ शियर फोर्स अलोंग द लेंथ ऑफ ए बीम दिखा सकते हैं. या फिर बेंडिंग मोमेंट डायग्राम, इट इज द डायग्राम बाय व्हिच वी कैन शो द वेरिएशन ऑफ बेंडिंग मोमेंट अलोंग द लेंथ ऑफ ए मेंबर. सो तो अभी हम लोगों को एक क्या है, दैट इज द लोडिंग डायग्राम आ रहा है. अभी हम लोगों को देखना होगा कि हाउ टू ड्रॉ द एक्सियल लोड डायग्राम. तो एक्सियल लोड डायग्राम ड्रॉ करने से पहले वी नीड द साइन कॉन्वेंशन. तो साइन कॉन्वेंशन क्या लिया जाता है, बेसिकली टेंशन को पॉजिटिव लिया जाता है. तो टेंशन क्या है, यहाँ पे ए बी सेक्शन है. सो ए बी सेक्शन को देखो, यहाँ पे टू फोर्सेस एक्सियल फोर्सेस आर अप्लाइड एंड दे आर टेंशन इन नेचर. तो टेंशन को हम लोग पॉजिटिव लेते हैं. तो अगर इसका सेक्शन काटोगे तो हम लोगों का फोर्सेस का डायरेक्शन कैसा दिखेगा, इस साइड में हम लोग अगर फ्रॉम लेफ्ट देखेंगे तो इस डायरेक्शनल फोर्स पॉजिटिव, अगर हम लोग राइट साइड से एनालिसिस कर रहे हैं तो इस डायरेक्शनल फोर्स को पॉजिटिव मानेंगे और कंप्रेशन को हम लोग बेसिकली नेगेटिव लेते हैं. सो कंप्रेशन फोर्स देखो कैसा एक्ट कर रहा है, इस साइड से इस डायरेक्शन में. तो अगर हम लोग लेफ्ट टू राइट एनालाइज कर रहे हैं तो इस डायरेक्शनल फोर्स को पॉजिटिव, और राइट टू लेफ्ट कर रहे हैं तो इस डायरेक्शनल फोर्स को नेगेटिव मानते हैं. बेसिकली याद रखो कि टेंशन को हम लोग पॉजिटिव, कंप्रेशन को हम लोग नेगेटिव लेते हैं. तो साइन कॉन्वेंशंस को मोर स्पेसिफिकली अगर देखेंगे तो अगर फ्रॉम लेफ्ट टू राइट हम लोग एक्सियल फोर्स डायग्राम को ड्रॉ कर रहे हैं तो इस डायरेक्शनल फोर्स को हम लोग लेंगे फ्रॉम पॉजिटिव और इस डायरेक्शनल फोर्स को हम लोग लेंगे नेगेटिव. अभी पॉजिटिव नेगेटिव कौन सा एक्सियल फोर्सेस को लेंगे ये पता चला. नाउ एक्सियल फोर्स डायग्राम को जब ड्रॉ करेंगे तब पॉजिटिव एक्सियल फोर्सेस आर प्लॉटेड अबव द बेस लाइन एंड नेगेटिव एक्सियल फोर्सेस are plotted below the baseline. Like shear force and bending moment, positive bending moments are plotted above the baseline and negative bending moments are plotted below the baseline. So we need to fix a baseline. So let's quickly draw one axial loading diagram. Say for example, hum log pehle tension aur compression ke liye dekhte hain. So yahan pe AB ek span hai. Say for example, iska length L hai. So this is kya hai? This is the loading diagram. Okay. Now we need to find out the axial force diagram for this AB element. So pehle what we need to do, we need to have a baseline. So here the baseline, name it AB. Now A point pe what is happening, we are drawing this axial force diagram. Hum log is axial force diagram ko draw kar rahe from left to right, from left to right, matlab hum log is side se ja rahe drawing kar rahe. So from left to right agar karenge तो इस डायरेक्शनल जो फोर्स है, दिस फोर्सेस कंप्रेशन फोर्स ऑब्वियसली, सो दिस फोर्सेस शुड बी नेगेटिव. सो नेगेटिव को बेसलाइन के नीचे प्लॉट किया जाता है. तो इस पॉइंट पे
negative P. Now in between A and B, there is no other axial forces is acting. So in between A and B, the line will be straight line. Then again B point पे एक क्या हो रहा है? Positive force up हो रहा है. तो हम लोग इस side से क्या कर रहे हैं? इस side से analysis करते करते जा रहे हैं. तो इस side से जब analysis करते हैं तो हम लोग इस directional force को क्या लेते हैं? इस directional force को positive लेते हैं. तो obviously एक positive P apply हुआ, that means ये ऊपर की तरफ लेके गया. So P, P negative. This is your axial loading diagram or axial force diagram. और इसे हम लोग axial thrust diagram भी बोलते हैं. Now for this section, यहाँ पे देखो tensile force apply हो रहा है. तो इसके लिए अगर हम लोग axial force diagram draw करना चाहेंगे तो क्या होगा? Draw the baseline first. A B. Now A point पे क्या हो रहा है? Positive P. So इस directional force हम लोग left to right analysis कर रहे हैं. तो इस directional force को positive लेते हैं. So positive P मतलब ऊपर की तरफ P उठाया. Now in between A and B there is no other axial forces acting. Now B point पे देखो. So इस directional force हम लोग इस side में analysis कर रहे हैं from left to right. So इस directional P force को negative लिया जाता है. तो ये नीचे की तरफ लेके आएगा. So P P positive. That is your axial loading diagram. Now हम लोग series of loads के लिए करके देखते हैं कि axial loading diagram को कैसे आसानी से draw करते हैं. तो इसी problem को ले लो. A point पे क्या हो रहा है? Now sign convention, पहले sign convention को थोड़ा सा याद कर लो. अगर हम लोग left to right analysis कर रहे हैं तो हम लोग इस directional force को positive लेंगे और इस directional force को negative लेंगे. तो पहले drawing करने से पहले sign convention को एक बार लिख लो. उसके बाद देखो A पॉइंट पे क्या हो रहा है? हम लोगों का इस डायरेक्शनल फोर्स आ रहा है पॉजिटिव 35. सो सीधा पॉजिटिव 35 मतलब ऊपर की तरफ 35 किलो न्यूटन उठाया. फेयर इनफ. देन इन बिटवीन A एंड B देयर इज नो लोड एक्टिंग. सो स्ट्रेट लाइन. सो A पॉइंट पे कितना हुआ हम लोगों का? 35 किलो न्यूटन. नाउ B पॉइंट तक आ गए हम लोग. B पॉइंट पे क्या अप्लाई हो रहा है? अगेन देखो इस डायरेक्शनल फोर्स. तो हमें ऐड करना होगा फिर 35 प्लस 40 दैट मींस 75 ए ऊपर की तरफ गया. तो टोटल ए जो वैल्यू हुआ दैट वैल्यू इज 75 किलो न्यूटन. नाउ अगेन इन बिटवीन बी एंड सी देयर इज नो लोड. सो वी विल गो स्ट्रेट. देन सी पॉइंट पे क्या हो रहा है? 50 किलो न्यूटन लोड अप्लाई हो रहा है और डायरेक्शन कौन सा है? इस डायरेक्शन. सो नीचे की तरफ लेके आएगा. सो 75 माइनस 50. तो इस पॉइंट पे कितना रह जाएगा? 75 माइनस कितना हो रहा है यहाँ पे? हम लोग 50 किलो न्यूटन लोड अप्लाई कर रहे हैं राइट. तो दिस वन इज 15 नॉट 50. एक्चुअली दिस विल बी 15 किलो न्यूटन. अदरवाइज द इक्विलिब्रियम विल बी हैम्पर्ड. 15 किलो न्यूटन. सो 15 किलो न्यूटन नीचे की तरफ लाया. सो 75 माइनस 15 दैट मीन्स यहाँ पे रहा 60 किलो न्यूटन राइट. नाउ इन बिटवीन सी एंड डी कोई लोड नहीं है. सो दैट विल गो स्ट्रेट एंड अगेन इस पॉइंट पे 60 किलो न्यूटन होगा. दैट विल बी 60 किलो न्यूटन. थोड़ा सा लोडिंग डायग्राम देने में प्रॉब्लम हो गया था क्योंकि इक्विलिब्रियम होना चाहिए. इस डायरेक्शन में जितना लोड आएगा उस डायरेक्शन में भी उतना लोड होना चाहिए. तो 35 प्लस 40 दैट मीन 75 और 60 प्लस 15 75. नाउ 60 किलो न्यूटन इस पॉइंट पे. अगेन इस पॉइंट पे जाके 60 किलो न्यूटन कौन सा डायरेक्शन में अप्लाई हो रहा है? दिस इज अप्लाइंग दिस डायरेक्शन. सो नीचे की तरफ लाएगा 60. ऑब्वियसली जो एक्सियल फोर्स डायग्राम होगा वो भी शेयर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट की तरह क्लोज डायग्राम होगा. एक्सियल लोड डायग्राम. So that will be a closed diagram. That will be a closed diagram. देखो यहाँ पे closed diagram हो रहा है. तो पहले loading यहाँ पे थोड़ा सा गलत loading condition दिया हुआ था इसलिए नहीं आ रहा था. Now देखो अभी axial loading diagram को हम लोगों ने complete कर दिया. तो अभी इस axial loading diagram से हमें क्या पता चल रहा है? पता ये चल रहा है कि AB जो span है AB span में 35 किलो न्यूटन axial force apply हो रहा है AB span में. तो अगर हम लोग AB span को separate कर देंगे ऐसे करके ए बी. तो ए बी स्पैन मान लो इसके लिए लेंथ एल वन है और ए बी स्पैन में अप्लाई हो रहा है तुम्हारा 35 किलो न्यूटन कौन सा फोर्स?
पॉजिटिव फोर्स, दैट मीन्स पॉजिटिव फोर्स को हम लोग क्या लेते हैं, टेंसाइल फोर्स, राइट, टेंसाइल फोर्स को पॉजिटिव लिया जाता है, सो 35 किलो न्यूटन, सो 35 किलो न्यूटन। नाउ फॉर बीसी पोर्शन, बीसी पोर्शन के लिए क्या है, अगेन बीसी पोर्शन ड्रॉ कर लो। अभी देखो बीसी पोर्शन में क्या फोर्स अप्लाई हो रहा है, बीसी पोर्शन में 75, सो बीसी पोर्शन में टोटल 75 किलो न्यूटन लोड अप्लाई हो रहा है, वो भी तुम्हारा पॉजिटिव, और पॉजिटिव मतलब टेंशन, सो 75 किलो न्यूटन, अगेन 75 किलो न्यूटन, सो दिस इज योर बीसी पोर्शन, सो सेल एल टू। नाउ सीडी पोर्शन, सीडी पोर्शन में क्या हो रहा है, ड्रॉ द सीडी पोर्शन, सीडी पोर्शन में भी तुम्हारा टेंशन आ रहा है, और कितना किलो न्यूटन, 60 किलो न्यूटन, तो सीडी पोर्शन में भी अप्लाई हो रहा है तुम्हारा टेंशन, और जिसका वैल्यू है 60 किलो न्यूटन। सी डी, नाउ देखो जब हम लोग एक्सियली लोडेड मेंबर को सॉल्व करते हैं, मान लो कि इसका इलोंगेशन या फिर कॉन्ट्रैक्शन निकालने के लिए बोला है कि फाइंड आउट द टोटल इलोंगेशन और टोटल कॉन्ट्रैक्शन, देन हम लोग क्या करते हैं, हर एक मेंबर को हम लोग सेपरेट करते हैं, उसमें कितना फोर्सेस एक्सियल फोर्सेस लग रहा है उसे फाइंड आउट करते हैं, देन डेल इक्वल्स टू पी एल बाई ए करके हर एक मेंबर के लिए डेल निकाल लेते हैं, देन उसे हम लोग प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन से ऐड कर देते हैं। नाउ देखो हम लोग क्या करते थे, सेक्शन वाइज करते थे, बट अगर तुम लोग एक्सियल लोडिंग डायग्राम के थ्रू करोगे देन दैट विल बी मोर इजियल। देखो एक्सियल लोड डायग्राम ड्रॉ कर लो, तो एवी स्पैन में क्या दिख रहा है, दिस अमाउंट ऑफ टेंसाइल फोर्स इज एक्टिंग इन बीसी स्पैन 75 किलो न्यूटन, सो दिस अमाउंट ऑफ एक्सियल फोर्स इज अप्लाइड हियर। नाउ इन सीडी स्पैन द 60 किलो न्यूटन, दिस अमाउंट ऑफ एक्सियल फोर्स इज अप्लाइड ओवर हियर। सो एक्सियल फोर्स डायग्राम को ड्रॉ कर लो, सेपरेट कर लो, दैट विल बी मोर इजियर। सो नाउ और एक प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं तो और क्लियर हो जाएगा। यस, सो लोडिंग 50 50 80, दैट मींस 180 180, ओके लोडिंग इज ओके। सो नाउ draw the axial force diagram for this beam. So मान लो कि ये length भी दिया हुआ है और ये भी पूछा है, draw the axial force diagram and find out the overall contraction or elongation, overall से deformation कितना हो रहा है पूछेगा, तो क्या करोगे, तो मान लो कि इसके L1, L2, L3, L4 दिया हुआ है and इसका E और I भी दिया हुआ है। से Now at first we have to draw the axial force diagram. So 50 kilonewton, कौन सा डायरेक्शन में आ रहा है, हम लोग पहले साइन कॉन्वेंशन से लिख लो, हम लोग लेफ्ट टू राइट कर रहे हैं, तो लेफ्ट टू राइट जब करेंगे इस डायरेक्शनल फोर्स को हम लोग पॉजिटिव लेंगे, इस डायरेक्शनल फोर्स को हम लोग नेगेटिव लेते हैं। सो अभी देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, कौन सा डायरेक्शन है, कंप्रेशन, सो नेगेटिव, तो यहाँ पे ड्रॉ करो नेगेटिव 50 kilonewton, ओके, इन बिटवीन ए एंड बी no other axial forces is acting, so straight, so यहाँ पे हम लोगों को कितना मिला, 50 किलो न्यूटन नेगेटिव, दैट मीन्स कंप्रेशन, ओके। नाउ यहाँ पे देखो इस पॉइंट पे, बी पॉइंट पे इस डायरेक्शनल लोड अप्लाई हो रहा है पॉजिटिव टेंशन, तो ये ऊपर की तरफ लेके जाएगा, तो नीचे से 50 तो लेके जाएगा और ऊपर की तरफ कितना रहेगा, 80 minus 50, दैट मीन्स 30 किलो न्यूटन, तो यहाँ पे रहा 80 minus 50 इज इक्वल्स टू 30 किलो न्यूटन, तो यहाँ पे हम लोगों को 30 किलो न्यूटन मिल चुका है। नाउ इन बिटवीन बी एंड सी देयर इज नो लोड एक्टिंग, सो स्ट्रेट, ओके, सो यहाँ पे 30, अगेन यहाँ पे भी 30 किलो न्यूटन, सो इन स्पैन बी सी हम लोगों का क्या अप्लाई हो रहा है, 30 किलो न्यूटन टेंसाइल फोर्स। नाउ इन सी पॉइंट अगेन वन टेंसाइल फोर्स इज अप्लाइड 100 किलो न्यूटन, सो ये 100 किलो न्यूटन क्या होगा, ऐड हो जाएगा, पॉजिटिव है, सो पॉजिटिव के साथ पॉजिटिव ऐड हो जाएगा, सो ये ऊपर की तरफ गया, तो यहाँ पे कितना हो गया, 130 किलो न्यूटन, 100 प्लस 30। नाउ इन बिटवीन सी एंड डी कोई लोड नहीं है, सो स्ट्रेट गया, 130 था यहाँ पे, अगेन 50 किलो न्यूटन, कौन सा डायरेक्शन में, कंप्रेशन, नेगेटिव, सो 130 से 50 माइनस कर दो, सो 130 से 50 माइनस करोगे तो कितना आएगा, 80, तो इस पॉइंट पे हमें मिला
80 किलोन्यूटन। तो स्ट्रेट अगेन देखो यहाँ पे 80 किलोन्यूटन एक्ट कर रहा है, तो 80 नीचे की तरफ गया, और डायरेक्शन कौन सा है, दिस डायरेक्शन, तो नीचे की तरफ लेके गया। सो ए था पॉजिटिव ए नेगेटिव, एंड दिस इज बिकम योर एक्सियल लोड डायग्राम प्लस एक्सियल फोर्स डायग्राम प्लस एक्सियल थ्रस्ट डायग्राम। बस अभी एक्सियल लोड डायग्राम ड्रॉ कर लिया। अभी अगर पूछे तुम लोगों को क्वेश्चन से कि फाइंड आउट द ओवरऑल इलोंगेशन और कॉन्ट्रैक्शन, तो क्या करोगे, सेक्शंस को सेपरेट कर दो, ए बी बी सी सी डी एंड डी। देखो फोर्सेस तुम लोगों को मिल चुका है, दिस वन इज से ए बी बी सी सी डी डी ई। नाउ फोर्सेस को बिठाओ, तो ए बी में क्या देख रहे हैं हम लोग, एक्सियल लोड डायग्राम को देखो, ए क्या था, दिस वन इज द लोडिंग डायग्राम, ना हमें एक्सियल लोडिंग डायग्राम मिला है। तो ए बी पोर्शन को अलग किया जिसका लेन था एल वन, और इसमें क्या देख रहे हैं हम लोग, 50 किलो न्यूटन क्या अप्लाई हो रहा है, नेगेटिव फोर्स मतलब कंप्रेशन, तो डाल दो 50 किलो न्यूटन। नाउ बी सी पोर्शन क्या हो रहा है, 30 किलो न्यूटन टेंशन, तो बी सी पोर्शन 30 किलो न्यूटन टेंशन। नाउ सी डी पोर्शन अगेन टेंशन एंड द वैल्यू इज 130 किलो न्यूटन। डीई अगेन टेंशन एंड द वैल्यू इज 80 किलो न्यूटन। नाउ इफ द लेंथ एंड द ई वैल्यू एंड द क्रॉस सेक्शनल वैल्यू इज गिवेन, देन यू कैन फाइंड आउट द डिफ्लेक्शन। सो कंप्रेशन हो रहा है मतलब यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन होगा, और डेल कैसे निकालोगे, पी एल अपॉन ए। इफ द वैल्यू ऑफ एल ए एंड ई इज गिवेन, देन यू कैन फाइंड आउट द डेल वैल्यू फॉर ए बी, डेल वैल्यू फॉर बी सी। तो ए बी में क्या हो रहा है, कंप्रेशन फोर्स मतलब यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन होगा, बी सी सी डी और डी टेंसाइल फोर्सेस अप्लाई हो रहा है, सो इलोंगेशन होगा। देन कंप्रेशन और इलोंगेशन को निकाल लो क्यूमुलेटिवली, एड कर देना प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन से, तो मैं फाइनल इलोंगेशन या फिर कॉन्ट्रैक्शन मिल जाएगा। सो आई होप कि एक्सियल लोडिंग डायग्राम या फिर एक्सियल फोर्स डायग्राम कैसे ड्रॉ किया जाता है एक क्लियर हुआ। नाउ अगर कॉलम के लिए हुआ, तो कॉलम तो वर्टिकल मेंबर है, तो कॉलम भी एक एक्सियली लोडेड मेंबर है। नाउ कॉलम के लिए हम लोग क्या करेंगे, कैसे ड्रॉ करेंगे, सिमिलर प्रोसेस, कंप्रेशन को हम लोग नेगेटिव, टेंशन को हम लोग पॉजिटिव लेंगे। सो इस वन नंबर ऑफ कंडीशन यहाँ पे क्या अप्लाई हो रहा है, कंप्रेशन। सो कंप्रेशन फोर्सेस को हम लोग क्या करेंगे, कंप्रेशन फोर्सेस को हम लोग एक बेस लाइन ड्रॉ करो, बेस लाइन के राइट साइड में ड्रॉ करेंगे। सो पी पी से नाम दे दो, ए था ए बी, तो दिस वन इज ए, दिस वन इज बी, दिस इज पी एंड दिस इज नेगेटिव। इसके लिए क्या करेंगे, बेस लाइन के लेफ्ट साइड में प्लॉट करेंगे अगर टेंसाइल फोर्सेस हुआ तो, पी पी से ए बी पॉजिटिव, तो नेगेटिव क्या इंप्लीकेट कर रहा है कि दिस मेंबर इज सब्जेक्टेड टू कंप्रेशन फोर्सेस, पॉजिटिव क्या इंडिकेट कर रहा है, दिस मेंबर इज सब्जेक्टेड टू टेंसाइल फोर्सेस। दैट्स ऑल, आई होप कि एक्सियल फोर्सेस और एक्सियल लोडिंग डायग्राम क्या है, कैसे ड्रॉ करना है, कहाँ पे यूज होता है, ये समझ में आ गया। तो दैट्स ऑल फॉर नाउ, थैंक यू।